नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊंगा कि दमा, कफ, नज़ला, जुकाम या कितनी भी पुरानी खांसी हो, इसका घरेलू इलाज कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, इस बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे दबा के आप सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, धन्यवाद करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी दमा, कफ, खांसी, नज़ला इन सब से छुटकारा पा सकें हमेशा हमेशा के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि कितनी भी पुरानी खांसी हो, दमा हो, कफ हो, नज़ला हो, इन सब का इलाज घरेलू बिल्कुल आसान तरीका है। छोटी पिपली आप किसी भी पंसारी की दुकान से ला सकते हैं या फिर किसी भी आयुर्वेदिक दुकान से ला सकते हैं। छोटी पिपली ला लें। अब छोटी पिपली ला लिए हैं तो अब इसको ले कैसे, तो छोटी पिपली लानी है, आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो आपको कैसे लेना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। कॉपी पेन लें और लिख लें। छोटी पिपली एक नग लेकर आपको एक नग लेना है और गाय के दूध में 10 से 15 मिनट तक उबालना है। उबाल कर पहले पिपली खाकर ऊपर से दूध पी ले। जी हाँ दोस्तों, 10-15 मिनट उबालने के बाद पिपली को आप खा लें और फिर ऊपर से दूध पी लें। इस प्रकार से आपको करना है। अगले दिन आप क्या करें, अगले दिन 2 पिपली लेकर दूध में 15 से 20 मिनट तक के उबाल लें। जितना पहले दिन उबाले थे बस उतना ही उबालना है। और उसके बाद जो है आप पहले पिपली खा लें, दोनों पिपली, और फिर दूध पी लें। इस तरह से आप 7 दिन तक क्रमशः करना है आपको। 7 दिन में खाना है। 7 से लेकर 11 पिपली तक आप आसानी से खा सकते हैं। यानी कि 11वें दिन आप जैसे कि 11 पिपली को दूध में उबाल लें और फिर दूध जब उबल जाए उसके बाद जो इसमें से पिपली निकाल लें और उनको चबा लें और उसके ऊपर से दूध पी लें। तो इस तरह से करना। और ज़्यादा से ज़्यादा आप 15 दिन तक, अगर आपको गर्मी नहीं हो रही है तब आप तो 15 पिपली खा सकते हैं 15 दिन तक। तो इस तरह से कीजिए। और फिर अब आपको क्या करना है, एकाएक छोड़ना नहीं है। 15 के बाद जैसे आप 15 दिन तक 15 पिपली खा लिए या फिर 11 दिन तक 11 पिपली खा ली, तो अब क्या करें, अब नीचे जाना है आपको क्रमशः। कैसे, जैसे कि आपने 15 पिपली खा ली है तो अब जो है 15 के बाद 14 जो है पिपली को उबाले, उसे खा ले और फिर दूध पी ले। इस तरह से 13वें दिन में 13 पिपली उबाले, 13 खा लें और फिर उसके बाद दूध पी लें। तो अगर आप 11 तक करें तो 11 से उल्टा जा सकते हैं। 11 अगर आपने पिपली उबाली है तो 11 पिपली को चबा लें और उसके ऊपर से दूध पी लें। तो इस तरह आपको क्रम से नीचे जाते जाते 1 नग तक आना है। तो 1 नग तक वापस लौटें। इसके बाद देखिए, कितनी भी पुरानी खांसी हो, दमा, कफ, नज़ला, जुकाम, ऐसी कोई भी चीज़ हो एकदम बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसके अलावा जो है मंदाग्नि, गैस, अपच आदि रोग से भी आपको छुट्टी मिल जाएगी। तो दोस्तों, इसको लेने का समय कब है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये पिपली युक्त दूध जो है आप प्रातः काल सेवन कर सकते हैं, यानी कि सुबह के समय ले। दिन में सादा भोजन करना है आपको। घी, तेल और किसी भी प्रकार के खट्टे और ठंडी चीज़ का सेवन नहीं करना है। ध्यान रखिएगा, इन सब चीज़ों का भी करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपका पुराने से पुराना कफ हो, नज़ला हो, खांसी हो, वो छुटकारा मिल जाएगा उससे। तो ध्यान रखिएगा कि आपको जो है पिपली युक्त दूध सुबह के समय लेना है खाली पेट। और उसके बाद जो है दिन में सादा आहार जो लेते हैं वो ले। घी, तेल और किसी भी प्रकार की खट्टी और ठंडी चीज़ें ना लें। उम्मीद करता हूँ दोस्तों, मैंने आपको जो जानकारी दी वो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।